सरकार की मुफ्त दवाइयां हमारे बच्चों को मारने के लिए बनाई जाती है। ध्यान से सुनो कैसे ये साजिश रची जाती है ताकि हम सब के बच्चे सेफ रहें। मैं नहीं कहूंगा कि सरकार और नेता इन दवाई कंपनियों से मिले होते हैं, लेकिन इनकी बातों से बहुत कुछ साबित होता है। मार्केट में नकली मेडिसिन मिल जाए तो बात चल जाती है, लेकिन जब सरकार की फ्री योजनाओं में नकली दवाइयां आने लगे तो ऊपर की बात याद है ना। मध्य प्रदेश में कई बच्चे कफ सिरप से मर गए और राजस्थान में भी मर रहे हैं। बावजूद इसके हमारे नेता क्या कह रहे हैं ये सुनो। कफ सिरप वाली जो बात आई थी वो जरूर निराधार है। कफ सिरप के कारण ये मौतें नहीं हुई है, ये तय है। सरकार की इसके अंदर कोई भी ना तो लापरवाही हुई है, ना इसके अंदर कोई दवाई के अंदर कोई आपका एडल्ट्रेशन या कोई ऐसा हुआ है। अब कोई माता पिता हम सब एडल्ट्स यहाँ बैठे हुए हैं, हम अब इस साजिश के एक एक पॉइंट समझो। सरकार हमेशा की तरह अपनी गलती कभी नहीं मानेगी, वो सारी गलती माँ बाप पर ढोल देगी और सवाल पूछोगे तो स्वास्थ्य मंत्री प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर चले जाएंगे। ऐसी कंपनियां दवाई बना रही है जिनके 40 सैंपल फेल हो गए हैं, बावजूद इसके उसको ब्लैकलिस्ट करने के बजाय उसको फिर से बहाल कर दिया जाता है ताकि उसकी दवाइयां और बच्चों को मार सके। एक्सपर्ट कहते हैं कि 6 साल से कम बच्चों को सिरप देना खतरनाक है। क्या ये बात डॉक्टर्स नहीं जानते हैं, जिन्होंने 2 महीने से लेकर 5 साल तक के बच्चों को कफ सिरप दी? इसके बावजूद इन डॉक्टर्स को क्लीन चिट कैसे मिल जाती है? बच्चे मरने के बाद केंद्र सरकार को याद आता है कि 2 साल तक के बच्चों को सिर्फ नहीं देनी चाहिए, यानी कि वो बच्चों को मरने का ही इंतजार कर रही थी। एक दवाई में सोल्ट नहीं था, उसके लिए रातों रात नियम बना दिया गया। सोल्ट 0 होगा फिर भी दवाई नकली नहीं कहलाएगी। मतलब अब आप दवाई को नकली भी नहीं कर सकते हैं। इतने उदाहरण काफी होंगे समझने के लिए, फिर भी हम नहीं समझते हैं तो हम सब मौत की नींद सो रहे हैं। मैंने कहा था ऊपर की सरकार और नेताजी इनसे नहीं मिले हुए होंगे, लेकिन शक वहाँ पैदा होता है जब सरकार कहती है कि हमारी गलती नहीं है, सारी गलती माँ बाप की है। ठीक है, पहली बात तो ये है। और अब सरकार से पूछो कि माँ बाप की गलती है तो सरकार की फ्री योजनाओं में ये नकली दवाइयां कहाँ से आ जाती है? और हर बार इन डॉक्टर्स को और मेडिकल कंपनियों को क्लीन चिट कैसे मिल जाती है बावजूद बच्चे मरने के? एक बात और समझो, ये मेडिकल कंपनी अपने नकली दवाई की गवाही देने उतरे हैं, उससे पहले ही सरकार से इनको क्लीन चिट कैसे मिल जाती है, और वो भी इतनी जल्दी कि बच्चों का दाह संस्कार भी नहीं हो पाता। और ये बार बार क्यों कहा जाता है कि दवाई बनाने वाली फार्मा कंपनियां वो सरकार बेगुनाह है और हमेशा जनता गुनहगार है? शक भी है और साजिश भी समझ आती है इनकी मिलीभगत की, क्योंकि हमारी सरकारें और नेता जनता के प्रति बिल्कुल भी जवाबदेह और जिम्मेदार नहीं है। इनकी बला से जनता कल मरती आज मरे।